टेक्नो टेक्नोपोवा 2 मोबाइल का साउंड प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। टेक्नोपोवा मोबाइल का साउंड प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रहा है और साउंड भी ठीक नहीं, इतना अच्छा नहीं है, इसलिए उसे कैसे ठीक करें। इसको ठीक करने के लिए हमें सबसे पहले सेटिंग में जाना पड़ेगा। सेटिंग में जाने के बाद यह साउंड एंड वाइब्रेशन ऑन करना पड़ेगा। उसके बाद ऑन करने के बाद साउंड अनाउंसमेंट, जो नीचे साउंड अनाउंसमेंट है, इसे क्लिक करना पड़ेगा। जब बेस लाउडनेस इसे ये अगर ऑफ है तो आपका साउंड अच्छा नहीं होगा, जो कॉल वगैरह जो भी आएगा उसमें प्रॉब्लम देगा, सुनाई नहीं देगा। इसे ऑन करके रखना है। इसे ऑन करके रखने से आपका साउंड जो बेस्ट सबसे अच्छा तरह से सुनाई देगा। इसलिए दोस्तों इसको ऑन करके ही रखना है। और इधर में मीडियम वॉल्यूम, इधर गाना बजाने के लिए भी ज़्यादा भी कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। कॉल वगैरह कॉल वॉल्यूम ये भी ज़्यादा कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। अलार्म के लिए भी है, रिंगटोन वॉल्यूम भी है, नोटिफिकेशन वॉल्यूम भी है, और साउंड डायरेक्ट साउंड जो फिल्में हैं, म्यूजिक है, शॉर्ट वीडियो है, ऑटो है। सबसे बेहतर तो ऑटो ये है। इधर डो नॉट डिस्टर्ब, प्राइवेट फॉर कॉल, ये नेवर प्राइवेट पर ही रहेगा। और डिफॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड सब कुछ ठीक ही है। इसी तरह से टेक्नोपोवा मोबाइल का साउंड ठीक कर सकता है। इसे ऑन रखना है। इसे ऑन रखने से टेक्नोपोवा 2 मोबाइल का साउंड ठीक तरह से सुनाई देता है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो आप लोगों को लाइक कर देना, और अच्छा ना लगे तो डिसलाइक कर देना। धन्यवाद।